हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो। तो कैसे हो? आई होप कि सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ टू इरेज़र के बारे में, टॉम्बो मोनो जीरो इरेज़र एंड 20 रुपीज़ की अप्सरा इरेज़र। तो काफ़ी सारे बिगिनर्स ये गलती कर देते हैं, काफ़ी महंगी इरेज़र यूज करते हैं और उन्हें अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता। तो मैं आपको बताऊँगा कि आपको कौन सी इरेज़र यूज करनी चाहिए और कौन सी नहीं। तो ये वीडियो बिगनर्स के लिए है। तो मैंने ये 4 बॉक्स बना लिए हैं, HB 4B 6B एंड 10B के। तो मैंने इसमें चारों पेंसिल ब्लेंड कर दिए हैं। तो यह है टॉम्बो मोनो जीरो इरेज़र। तो इसका प्राइस 300 से 350 रुपये है, तो काफ़ी ज़्यादा महंगी इरेज़र है। और यह है अप्सरा की 20 रुपीज़ की इरेज़र। आप देख सकते हो इसकी MRP डली है 20 रुपीज़। और इसके साथ एक लीड आती है और ये मैकेनिकल इरेज़र है। तो मैं इसकी आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। तो पहले मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। इसको मैं एक साइड रख देता हूँ। ये है इसकी लीड, ये काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, आप देख सकते हो। और इसके अंदर है ये मैकेनिकल इरेज़र जिसको हम यूज़ करेंगे। ये इस तरह से दबाने पर बाहर आती है, इसे दबाते रहो तो ये बाहर आती है। तो पहले मैं ब्रश की मदद से जो दो ये बॉक्स रह गए हैं, पहले मैं इनको ब्लेंड कर देता हूँ। तो फाइनली मैंने इनको ब्लेंड कर दिया है। और मैंने पेंसिल की मदद से चारों बॉक्स को हाफ पोर्शन में डिवाइड कर दूंगा। तो पहले मैं महंगी वाली इरेज़र का यूज़ करूंगा, HB पेंसिल पर। ये कैसे हाईलाइट करती है, तो काफ़ी आसानी से इसने HB 4B पर दोनों पर हाईलाइट कर दिए। 6B पर इसने काफ़ी आसानी से हाईलाइट कर दिए। अब देखता हूँ 10B पर ये किस तरह से हाईलाइट कर पाती है। तो 10B पर इतनी आसानी से हाईलाइट नहीं कर पा रही है, क्योंकि 10B पेंसिल काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, काफ़ी ज़्यादा डार्क होती है, तो इतनी आसानी से हाईलाइट नहीं कर पा रही है। तो ये आगे से ब्लैक हो गई है, क्योंकि 10B पेंसिल काफ़ी ज़्यादा डार्क होती है। तो अब मैं देखता हूँ अप्सरा की 20 रुपीज़ वाली इरेज़र, मैकेनिकल इरेज़र। तो इसने काफ़ी ज़्यादा आसानी से HB को हाईलाइट कर दिया है। 4B करके देखता हूँ, 4B भी इसने काफ़ी ज़्यादा आसानी से हाईलाइट कर दी। तो 6B पर भी इसने काफ़ी ज़्यादा आसानी से हाईलाइट कर दिया आसानी से। अब देखते हैं 10B पर यूज कर इसको। तो आप देख सकते हो कि ये 10B पर भी काफ़ी ज़्यादा आसानी से हाईलाइट कर रही है। तो मैं बिगिनर्स को यही यूज करने के लिए बोलूँगा, अप्सरा की 20 रुपीज़ वाली इरेज़र। तो ये काफ़ी ज़्यादा मंदी भी है और हाईलाइट भी आसानी से कर देती है। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड कमेंट सेक्शन में आपको कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंजॉय दिस वीडियो।